बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल हैप्पी स्पून विद महविश। आप लोग सोच होंगे नाम चेंज हो गया है, पहले फ्लेम फूड था तो नाम इसलिए चेंज हुआ है क्योंकि जब भी कोई फ्लेम फूड जो सर्च बार होता है यूट्यूब का, उस पर फ्लेम फूड लिखता है तो फ्लेम फूड्स के नाम से बहुत ज़्यादा चैनल हैं, तो बहुत सारे इधर उधर के चैनल्स आ जाते हैं। मेरा क्योंकि काफ़ी नया है और कम सब्सक्राइबर हैं तो मेरा चैनल नहीं आ पाता। लिंक से जो सर्च करता है उससे आता है, लेकिन लिंक के बगैर नहीं आता। तो मैंने वो नाम रखा कि जो यूट्यूब पे पहले कोई ना हो। हैप्पी स्पून जो है वो मेरा इंस्टाग्राम का पेज है, उसका नाम है। साथ मैंने अपना नाम विद महविश कर दिया है ताकि अगर कोई सर्च करे तो ईज़िली सर्च कर सके। और इस नाम से कोई चैनल भी नहीं है, तो जब आप लोग सर्च करेंगे तो मेरा ही चैनल आएगा, कोई दूसरा चैनल नहीं आएगा। चले चलते हैं आज के व्लॉग की तरफ। आज का व्लॉग बहुत स्पेशल है, आपने पूरा एंड तक देखना है। आज जो है हम लोग फार्म हाउस गए थे। ये सारा जो व्लॉग उसी से रिलेटेड है, बहुत मज़े का, तो ज़रूर पूरा देखिएगा। तो अभी तो मैं ग्रोसरी के लिए आऊँगा। मेरा फेवरेट काम ग्रोसरी जो करना मेरा फेवरेट काम है, वैसे सबका ही होता है। अच्छा, फार्म हाउस जाने के लिए मैं तैयारी कुछ करनी थी, तो सबसे पहले ये जो नारियल आप देख रहे हैं ये मैं गलती से घर ले आई कि मुझे ये चाहिए था, और यहाँ पर मुझे नहीं मालूम कि कहाँ से ये तोड़ते हैं, तो मैं इनको घर ले आई। और ये मेरा ज़िंदगी का मेरे ख्याल सबसे मुश्किल दिनों में से एक था कि मेरा पूरा किचन, ओवन, हर चीज़ नारियल के जो ऊपर बाल होते हैं उससे भर गया। और इतना मुश्किल है इनको काटना, पता नहीं मैंने क्या क्या कुछ किया। मैंने यूट्यूब से काफ़ी कुछ सर्च किया कि ये कट जाएं, लेकिन बहुत मुश्किल से ये जो है कटे और बहुत टाइम लगा, बहुत गंद पड़ा। आगे जाके आपको दिखाऊंगी मैंने इसका किया क्या। चलें, अब जो है मैं आपको बता दूं, ये जो व्लॉग है ये काफ़ी पहले का है, लेकिन अपलोड मैं आज कर रही हूँ। रमज़ान से भी पहले, रमज़ान से मेरा कुछ दिन पहले का ये व्लॉग है। तो हम लोग फार्म हाउस पहुँच गए थे। बहुत ही ज़बरदस्त जगह थी और आज का मौसम भी बहुत अच्छा था। गर्मी नहीं थी, हालांकि आजकल जो है थोड़ी गर्मी पड़ रही है, लेकिन इस दिन गर्मी नहीं थी। बहुत मज़े का मौसम था और ये जगह भी बहुत अच्छी थी। काफ़ी सारे ये पूरा एरिया जो था फार्म हाउसेस का था, तो काफ़ी शोर भी था यहाँ पे, पानी का, लोगों की आवाज़ों का। मैं जब भी कभी बाहर घूमने के लिए हम लोग निकलते हैं, मतलब पिकनिक के लिए या फार्म हाउस वगैरह, आपने मेरे पिछले व्लॉग्स भी देखे होंगे, तो मुझे इतना कुछ उसमें करना पड़ता है कि एंजॉय करने वाला जो सीन होता है ना, मेरे लिए तो बिल्कुल भी नहीं होता, क्योंकि जाके खाने पकाने ये सब कुछ करना। लेकिन आज का जो है ना, आज का ये था कि मैंने खाना नहीं बनाना था, मैं अपनी बहन के साथ गई थी, तो खाने का अरेंजमेंट उसने किया हुआ था। तो मैंने सिर्फ वही जो मैं डेकोरेशन करती हूँ और जो स्नैक्स वगैरह होते हैं वो सब मैंने किए। यहाँ पर क्योंकि कुछ ख़ास एक्टिविटी तो होती नहीं है सऊदीया के अंदर, तो फार्म हाउसेस लोग बहुत ज़्यादा जाते हैं, इसको मज़रा वगैरह कहते हैं। तो पूल वगैरह का बहुत अच्छा इंतज़ाम होता है, बहुत ज़बरदस्त जगह थी ये। पूल जो था वो बहुत बड़ा था और बहुत ज़बरदस्त, काफ़ी बड़ा एरिया था कि हम लोगों ने बारबेक्यू करना था, तो उसके लिए भी हमें बहुत आसानी हुई। इवन जो ग्रिल वगैरह थी वो भी सब कुछ यहाँ पड़ा हुआ था, हमें खुद से कुछ नहीं करना पड़ा। वीडियो में ये पूल छोटा लग रहा है, लेकिन ये काफ़ी बड़ा था। मतलब हम इतने ज़्यादा लोग तो थे ही नहीं, 10-12 लोग थे शायद, तो हमारे लिए तो बहुत अच्छा था। काफ़ी बड़ा पूल था और साफ़ सुथरी जगह। और क्योंकि यहाँ बहुत गर्मी पड़ती है तो यहाँ ठंडा पानी जो होता है ना वो भी नहीं आता। हमारे जो बाथरूम्स वगैरह हैं उसमें गर्म आग पानी आता है गर्मियों में। हम लोग को ठंडे पानी से नहाने की आदत ही नहीं है, तो यहाँ का जो पानी था पूल का वो बहुत ही ठंडा मज़ेदार किस्म का था। और ये एरिया बहुत बड़ा था, तो बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने। मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बनाई थी, लेकिन ज़ाहिर है सब कुछ तो मैं दिखा नहीं सकती। एक वीडियो छोटा सा होता है और फिर सबकी प्राइवेसी का भी ख्याल रखना पड़ता है। तो काफ़ी गेम्स वगैरह भी खेली और काफ़ी कुछ किया, लेकिन ज़ाहिर है लिमिटेड सा जो भी दिखा सकती हूँ वो मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये मैंने एज़ यूजुअल मेरा जो छोटा सा सेटअप होता है मेरे घर वाले कहते हैं दुकान खोल दी है, तो वाकई ये दुकान ही होती है जिसमें हर तरह की वैरायटी होती है। और आप देख रहे होंगे कोकोनट में मैंने आइसक्रीम्स डाली हुई हैं, ये आजकल काफ़ी ट्रेंड चल रहा है। और आइसक्रीम जो चोक बार होती है, साथ थोड़े से फ्रूट्स होते हैं उसके अंदर, बहुत मज़े की होती है। और कुछ स्नैक्स बनाए हुए थे, कुछ बाज़ार से ख़रीदे हुए थे। इस दफ़ा मैंने ज़्यादा स्नैक्स नहीं बनाए क्योंकि बहुत ज़्यादा गंद पड़ जाता है और उसको संभालना, मैनेज करना, घर से लेके आना। इवन मेरे कुछ चीज़ें खाई भी गई थी यहाँ से पिक्चर्स खींचने से पहले ही, तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो मैंने लिमिटेड सी चीज़ें रखी जो ज़्यादा गंद ना डलें। और ड्रिंक्स तो वो तो बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि सारा दिन गर्मी की वजह से भी सारा दिन यूज़ होते रहते हैं।
मेरे घर में आइस लोली इस तरह की चीज़ें नहीं आती, जो बर्फ़ वाली आइसक्रीम्स होती हैं मेरे घर में नहीं खाई जाती, बिल्कुल मैं अलाउ नहीं करती अपने किड्स को। लेकिन स्पेशली पिक्चर लेने के लिए कि पिक्चर में अच्छी लगती हैं तो वो मैंने ख़रीदी, और इसमें से मेरे ख्याल आधी से ज़्यादा ज़ाया गई थी, बहुत कम खाई गई। तो बल्कि बस वो कलरफुल सी होती हैं तो वो अच्छी लगती हैं। क्योंकि आजकल हर जगह समर चल रहा है, सब लोग ही बीचेस और फार्म हाउसेस वगैरह पे जाते हैं, पूल्स वगैरह पे जाते हैं। तो जैसे कि अब ईद भी आने वाली है, ईद के पहले दिन के बाद सब लोगों ने यहाँ पर तो ज़्यादातर यही सब चलेगा, पूल्स वगैरह पे, बीचेस पे। तो आप लोगों के लिए छोटा सा एक आइडिया भी होता है कि आप इस तरह का सेटअप कर सकते हैं, थोड़ा डिफरेंट करने के लिए। बाकी खाना पीना तो सब चलता है, नहाना खाना पीना, लेकिन ये बहुत अच्छा लगता है। और नहा के बाहर निकलो बहुत, क्योंकि जो पूल में जाके बिल्कुल हाथ लगा के भी आओ ना तो इतनी थकावट हो जाती है, क्योंकि आदत नहीं है। तो साथ ही ये छोटा सा एक क्या कहते हैं, बाज़ार लगा होता है खाने पीने का, निकलो खाओ और वापस पूल के अंदर चले जाओ, यही सबसे बेस्ट रहता है। दूर नहीं जाना पड़ता कुछ खाने पीने के लिए। और जो आप ये देख रहे हैं, जो प्रिंट आउट से हैं, ये मैंने स्पेशली इंटरनेट से लिए थे और प्रिंट आउट्स निकलवाए थे। और क्योंकि और तो मुझे ऐसा कुछ मिला नहीं बाज़ार से कि मैं कर पाती, तो मैंने प्रिंट आउट से निकलवा लिए थे। वो बहुत ज़्यादा कलरफुल और बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। वेदर बहुत अच्छा था और हवा बहुत तेज़ चल रही थी, मेरी सारी चीज़ें जो थी वो उड़ जा रही थी। और ये भी जो आप देख रहे हैं, ये भी मैंने नून से मंगवाया था, ऑनलाइन मैंने मंगवाया था। इसमें काफ़ी सारी जो चीज़ें, मेरा 90% चीज़ें जो है वो मैंने ऑनलाइन ही ऑर्डर करके मंगवाई थी, और बड़ा आसानी से मिल जाती हैं। बाज़ार जाके ढूंढना बहुत मुश्किल है, लेकिन घर बैठ के आप इंटरनेट पे इजीली सर्च करके अपने पसंद से चीज़ें मंगवा सकते हैं। और अब ये बारबेक्यू का चल रहा है, रात आ गई थी क्योंकि उस वक्त मैंने वीडियो बंद कर दी थी और बारबेक्यू बनाने हम लोग चले गए थे। हमेशा ऐसा ही होता है कि बारबेक्यू बनाने के लिए मैं, मेरे हस्बैंड और मेरी अम्मी होती थी, तो वो बनाती थी। अम्मी तो चली गई पाकिस्तान, तो आज हमें एक नया हेल्पर मिला था। मेरी जो छोटी सिस्टर है, उनके हस्बैंड ने हमारी बहुत हेल्प की और हमें इतना रिलीफ मिला कि माशाल्लाह उसने इतने अच्छे कबाब लगाए कि मुझे तो कबाब लगाना बहुत मुश्किल लगता है, हाथ थक जाते हैं पूरा टाइम कबाब लगा लगा के। तो उसकी वजह से हमें बड़ी आसानी हो गई और फटाफट से हमारे कबाब लग गए। कबाब थे, चिकन टिक्का था, मटन कबाब थे, और जो मटन सीख कबाब होते हैं, चिकन टिक्का, और ड्रम स्टिक्स थी, टिक्का बोटी थी, काफ़ी कुछ था। बहुत ज़्यादा मज़ा आया, बहुत लजीज सब बना हुआ था। और कबाब और चिकन टिक्के की रेसिपीज़ तो मेरे जो है होती हैं चैनल पे, मैं आपको टैग करूँगी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक छोड़ दूँगी। बनाया मेरी सिस्टर ने था, लेकिन ज़्यादा बहनें हैं तो एक जैसा सेम सेम ही बनाते हैं। आई होप आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ मेरे चैनल को शेयर कीजिए। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेरा लिंक होता है। आज के लिए इतना ही। मुझे और मेरी फैमिली को दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।